हेलो एवरीवन, माय नेम इज विजयश्री एंड इलेक्ट्रिकल नॉलेज इन हिंदी चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज के ट्यूटोरियल में हम पढ़ने वाले हैं जो हमारा इलेक्ट्रिकल ट्रांसफार्मर होता है उसमें हमिंग नॉइज जो आता है उसके रीजंस क्या क्या होते हैं, किस रीजन से किस कॉजेस से जो है हमारे ट्रांसफार्मर में ये हमिंग नॉइज हमें सुनाई देता है। तो अगर इसको अवॉइड करना है तो वो भी हम कैसे करेंगे, वो सारी चीजें जो है इस ट्यूटोरियल में पढ़ेंगे। लेकिन सबसे पहले हमें देखना है इसके कॉजेस क्या होते हैं, मेन कॉजेस। ओके, सो अगर मेन कॉज की बात करें ट्रांसफार्मर की, सो द नॉइज, ओके, ट्रांसफार्मर नॉइज इज बाय मैग्नेटोस्ट्रिक्शन इफेक्ट। यहाँ पे एक नाम यूज किया गया है, दैट इज मैग्नेटोस्ट्रिक्शन इफेक्ट। ओके, तो ये जो इफेक्ट है, इस इफेक्ट की वजह से जो है हमारे ट्रांसफार्मर में, इलेक्ट्रिकल ट्रांसफार्मर में हमें ये हमिंग नॉइज सुनाई देता है। तो ये क्या हो गया, इसका एक मेन इफेक्ट हो गया, मेन कॉज हो गया। ओके, मेन कॉज अगर इसको बोले तो अब ये जो मैग्नेटोस्ट्रिक्शन इफेक्ट होता है ये बेसिकली क्या होता है, तो ये मैग्नेटोस्ट्रिक्शन जो है ये प्रॉपर्टी है किसकी, दिस इज दी प्रॉपर्टी ऑफ फेरोमैग्नेटिक मटेरियल। फेरोमैग्नेटिक मटेरियल की जो है एक प्रॉपर्टी होती है जिसकी वजह से क्या होता है, जो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल होते हैं वो जो है जब मैग्नेटिक फील्ड में जो है सब्जेक्ट किए जाते हैं या फिर उनको एक्सपोज किया जाता है मैग्नेटिक फील्ड से, तब क्या करते हैं ये फेरोमैग्नेटिक मटेरियल जो है अपना शेप जो है चेंज कर देते हैं। शेप क्या करते हैं, चेंज कर देते हैं। तो इस रीजन से जो है ये जो चीज है किसकी वजह से होती है, मैग्नेटोस्ट्रिक्शन इफेक्ट की वजह से होती है। ओके, तो ये जो मैग्नेटोस्ट्रिक्शन इफेक्ट है ये मेन कॉज माना जाता है हमारे हमिंग इलेक्ट्रिकल ट्रांसफार्मर में हमिंग नॉइज आने के लिए। ओके, now the alternation current that flows through an electric transformer coil has a magnetic effect on its iron core. It causes the core to expand and contract, resulting in a humming sound. तो क्या बोला गया है यहाँ पे, अल्टरनेशन करंट यानी कि एसी करंट की जो अगर बात करें तो ये जो करंट जो है फ्लो होता है जब इलेक्ट्रिकल ट्रांसफार्मर के कॉइल में से, अब यहाँ पे ऑब्वियसली कॉइल है तो मतलब इलेक्ट्रिकल ट्रांसफार्मर की कॉइल की बात हो रही है। तो जब इसमें से कॉइल्स में से जब करंट फ्लो होता है तो उसका एक मैग्नेटिक इफेक्ट होता है, एक मैग्नेटिक इफेक्ट होता है किस पे, ऑन इट्स आयरन कोर, उसके आयरन कोर पे। ओके, सो जिसके वजह से इट कॉजेज द कोर टू एक्सपांड एंड कॉन्ट्रैक्ट। तो उसकी वजह से फिर क्या होता है, उसका जो कोर है, ओके, कोर क्या करता है, शेप चेंज करता है, क्योंकि कोर जो होता है फिर मैग्नेटिक मटेरियल का बना हुआ होता है। और मैग्नेटोस्ट्रिक्शन इफेक्ट की वजह से फिर कोर का क्या होता है, एक्सपांशन होता है या फिर कॉन्ट्रैक्शन होता है। तो इस रीजन से क्या होता है, हमें हमिंग नॉइज जो है सुनाई देता है, एक्सपांशन एंड कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्शन। तो इस कॉजेस की वजह से जो है हमें हमिंग नॉइज जो है सुनाई देता है। ओके, नाउ हाउ कैन यू स्टॉप इट फ्रॉम हैपनिंग। अब इसको जो है किस तरीके से हम रोक सकते हैं, तो यहाँ पे जो है कुछ पॉइंट्स बताए गए हैं, वो मैं यहाँ पे आपको जो है नेक्स्ट स्लाइड में एक्सप्लेन करती हूँ। सो Let's look at the precautions you should take during installation and mounting to minimize audible noise. तो जब हमें ट्रांसफार्मर की जो है इंस्टॉलेशन करना है या फिर उसको माउंटिंग करना है, तब कुछ चीजों का जो है, कुछ प्रिकॉशंस का जो है हमें ध्यान रखना है, जिसकी वजह से हम क्या कर सकते हैं, ये जो हमिंग नॉइस है उसको कम्प्लीटली या फिर एट मैक्सिमम उसका जो है नॉइजिंग जो है वो कम कर सकते हैं। ओके, सो सबसे पहले यहाँ पे पॉइंट बताया गया है, select a low traffic installation site. select, यहाँ पे मैं लिख लेती हूँ, low traffic installation site. ओके, तो ये जो सिलेक्शन बताया गया है लो ट्रैफिक इंस्टॉलेशन साइट का, ये किसके लिए बताया गया है, क्योंकि जिस जगह पे ज्यादा से ज्यादा ट्रैफिक है यानी कि उसके आसपास, उसके सराउंडिंग में जो है वहां पे
क्या कह सकते हैं कि ट्रैफिक ज्यादा है तो ऑब्वियसली उसका असर जो है ट्रांसफार्मर पे पड़ेगा, क्योंकि ज्यादातर जब कोई रोड वगैरह चालू रहता है तो उसकी वजह से जो है या फिर कोई हेवी चीज जो है हमारे आसपास की जगह से अगर ट्रैवल कर रही है वो, तो उसका असर फिर हमारी चीजों पे पड़ता है। कोई अगर हेवी ट्रक जा रहा है तो जमीन भी थोड़ी हिलने लगती है, तो उसका असर फिर ट्रांसफार्मर पे वगैरह पड़ सकता है। तो ऐसी जगह जहाँ जहाँ पे ज्यादा से ज्यादा ट्रैफिक है, ऐसी जगह पे जो है हमें ट्रांसफार्मर को लोकेट नहीं करना, इसलिए यहाँ पे बोला गया है लो ट्रैफिक इंस्टॉलेशन साइट को सिलेक्ट करना है, यानी कि इंस्टॉलेशन के लिए जहाँ पे लो ट्रैफिक है, जहाँ पे ज्यादा भीड़ भाड़ ना हो और उस जमीन पे जो है ज्यादा लोड, वहां पे उसका लोडिंग अनलोडिंग ना हो। ओके, तो उसका जो असर है फिर ट्रांसफार्मर पे ना पड़े। और तो इस रीजन से लो ट्रैफिक इंस्टॉलेशन साइट को सिलेक्ट करने के लिए बोला है। देन द नेक्स्ट पॉइंट इज अवॉइड कॉर्नर्स, स्टेयरवेल्स एंड कॉरिडोर्स। अवॉइड कॉर्नर्स, stairwells and corridors। तो इंस्टॉलेशन करते वक्त हमें जो ट्रांसफार्मर है उसको कॉर्नर्स पे या फिर स्टेयरवेल्स पे या फिर कॉरिडोर्स पे जो है इंस्टॉल नहीं करना है ना। व्हाई? बिकॉज अगर हम इसको ट्रांसफार्मर को इन सारी जगहों पे जो अगर इंस्टॉल करेंगे तो जो नॉइज जो है वो एम्पलीफाई हो जाएगा, तो ऐसी जगहों पे जो है हमें थोड़ी सी भी आवाज ज्यादा सुनाई देती है। तो इस रीजन से हमें कॉर्नर्स पे, स्टेयरवेल्स पे या फिर कॉरिडोर जैसी जगहों पे यहाँ पे हमारे ट्रांसफार्मर को जो है इंस्टॉल ना करना है। Then make sure you don't install it in a narrow corridor। Okay, नैरो कॉरिडोर में भी इसको इंस्टॉल नहीं करना है, क्योंकि जितनी ज्यादा छोटी रूम है उतनी ज्यादा जो है आवाज आपको आती है। ओके, सो देन अगेन कोई भी नैरो कॉरिडोर हो या फिर हॉल हो, स्टेयरवे हो या फिर कोई भी छोटी जगह हो जिसमें जो है सीलिंग आसपास, सॉरी जो दीवारें है वो पास पास है, तो ऐसी जगह पे नहीं लगाना है। ओके, as with room corners these areas will cause the sound to build up and reflected back louder। ये जो मैंने अभी बताया क्या करता है, ये साउंड को जो है बिल्डअप करता है और वही नॉइज जो है हमें या फिर कोई भी साउंड है वो वापस हमें सुनाई देता है। तो इस रीजन से हमें ये सारी जगहों को अवॉइड करना है। देन द नेक्स्ट पॉइंट इज माउंट द यूनिट ऑन अ सॉलिड सरफेस। ऑन अ सॉलिड सरफेस, माउंट द यूनिट ऑन अ सॉलिड सरफेस। तो किसी भी सॉलिड सरफेस पे जो जगह बहुत ही स्ट्रांग है, कोई भी अनइवन सरफेस नहीं है और सॉलिड और स्ट्रांग सरफेस है, उस जगह पे जो है हमें हमारे ट्रांसफार्मर यूनिट को जो है माउंट करना है। तो जो अगर बात करें कर्टन वॉल्स जो होती है या फिर प्लाईवुड सर्फेसेस होते हैं, तो उन जगह पे क्या होता है, नॉइज जो है वो बहुत ही ज्यादा एम्पलीफाई हो जाता है, नॉइज का जो है एम्पलीफिकेशन हो जाता है। तो इसीलिए फिर हमें क्या करना है, ऐसी जगह पे लोकेट करना है जो जगह ज्यादा से ज्यादा डेंस हो। ठीक है, जो अगर डेंस होती है, जो ज्यादा जगह जो ज्यादा डेंस होती है, तो ऐसी जगह पे जो है हमें नॉइज कम सुनाई देता है। और साथ ही साथ हेवी सरफेसेस होने चाहिए, या फिर कह सकते हैं रेनफोर्स कंक्रीट वॉल्स, या फिर कह सकते हैं हमारे फ्लोर्स जो होते हैं। तो ऐसी जगह पे सॉलिड और हेवी सरफेसेस और डेंस जगह पे जो है हमें हमारे यूनिट को जो है माउंट करना है। देन साथ ही साथ टाइटन द बोल्ट्स ऑन एनक्लोजर्स। तो एनक्लोजर्स पे जो है हमें बोल्ट को जो है टाइट करना है, क्योंकि सब कुछ ढीला नहीं रखना है। ऑब्वियसली अगर ढीला रखेंगे तो ट्रांसफार्मर भी खुल जाएगा। उसके साथ साथ यूज अकॉस्टिकल डैम्पनिंग मटेरियल। ओके, तो जो अकॉस्टिकल डैम्पनिंग मटेरियल जो होता है वो क्या करता है कि हमारा जो नॉइज जनरेट होता है इलेक्ट्रिकल ट्रांसफार्मर से, वो ऐसी चीजों को यूज करने से जो है वो स्प्रेड नहीं होता। ओके, ये स्प्रेड होने से बचाती है ऐसी चीजें साउंड को, तो इसीलिए ये ऐसी अकॉस्टिकल डैम्पनिंग मटेरियल जो है यूज करना है। देन यूज ऑयल बैरियर्स, ऑयल बैरियर्स और कुशन पैडिंग। ओके,
तो ऑयल बैरियर्स का जो है यूज करना है या फिर कुशन पैडिंग का यूज करना है, जिसकी वजह से नॉइज जो है हमारा स्प्रेड होने से प्रिवेंट हो सके। देन द नेक्स्ट पॉइंट इज ट्राई फ्लेक्सिबल माउंटिंग। तो ये जो फ्लेक्सिबल माउंटिंग्स है, इससे क्या फायदा होता है, ये क्या करती है, प्रिवेंट करती है मेटल कांटेक्ट को माउंटिंग सरफेस से जो है उसको कांटेक्ट जो है वो रोकती है, यानी कि मेटल को हमारे माउंटिंग सरफेस से और जो यूनिट होता है हमारा, उनके बीच का जो मेटल कांटेक्ट होता है वो प्रिवेंट कराते हैं ये फ्लेक्सिबल माउंटिंग टेक्निक्स। किसके बीच का, माउंटिंग सरफेस एंड यूनिट के बीच का। ओके, तो जिससे क्या होता है, हमारा जो नॉइज ट्रांसमिशन होता है वो रिड्यूस हो जाता है। देन फॉलो मैन्युफैक्चरर्स गाइडलाइंस। तो क्या बताया गया है लास्ट पॉइंट की, जो मैन्युफैक्चरर की जो गाइडलाइंस होती है, कोई भी बुकलेट हो या फिर किसी भी तरीके से उसने कुछ इंफॉर्मेशन वहां पे बताई है उस ट्रांसफार्मर की, ओके, या फिर उस डिवाइस की, तो वो सारी की सारी गाइडलाइंस जो है पढ़नी चाहिए। और उसमें बहुत कुछ ऐसी चीजें होती है जिससे हमें पता चलता है कि ये ट्रांसफार्मर जो है किस तरीके से बनाया गया है और हमें किन चीजों का ध्यान रखना है इसके इंस्टॉलेशन के वक्त। ओके, तो ये कुछ पॉइंट्स हैं, ये जो प्रिकॉशंस है इनको हम ध्यान रखते हुए जो हमारा ट्रांसफार्मर का नॉइजिंग है वो हम रिड्यूस कर सकते हैं। और मेन कॉज जो है वो तो मैंने बता ही दिया है हमारे हमिंग नॉइज का, वो कौन सा है, मैग्नेटोस्ट्रिक्शन इफेक्ट। ओके, तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करना ना भूले, ताकि इस तरीके के वीडियोस की रेगुलर नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट ट्यूटोरियल में।